हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू मुकेश कंप्यूटर एकेडमी। चलिए, जो आज हम लोग बात करने वाले हैं वो वेब डिजाइनिंग एंड पब्लिशिंग M2R5 के जो है प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जिसमें से आज हम लोग एक क्वेश्चंस को देखेंगे जो जावास्क्रिप्ट का क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये पिछले ईयर में आए भी क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि क्वेश्चंस क्या कह रहा है कि डिजाइन है HTML पेज। देखिए, एक HTML पेज बनाना है जिसमें एक पिक्चर हमें डिस्प्ले करानी है। अब ये पिक्चर क्या करती है? द पिक्चर शुड बी रिमूव्ड फ्रॉम द स्क्रीन आफ्टर अ माउस क्लिक ऑन द पिक्चर। जैसे ही हम अपनी पिक्चर पे माउस क्लिक करेंगे तो वैसे ही हमारी पिक्चर क्या हो जाएगी कि वो गायब हो जाएगी। अब हम लोग देखेंगे इसकी कोडिंग किस तरीके से की जाती है और इसका क्या आउटपुट मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक एडिटर ओपन कर लेते हैं जिसमें हम लोग क्या करेंगे, वेब पेज की कोडिंग को करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहां पे जाते हैं और नोटपैड को टाइप कर लेते हैं। नोटपैड पे कर लीजिए या नोटपैड प्लस प्लस पे कर लीजिए, तो मैं यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस पे कर लेता हूं। अब देखिए क्या करना है, जब भी वेब पेज की स्टार्टिंग करते हैं तो हम लोग यहाँ पे HTML लिखते हैं। तो हमने यहाँ पे एक टैग बना लिया HTML का, तो यहाँ पे हम लोगों ने दे दिया HTML। HTML के बाद हम लोग यहाँ पे हेड ओपन कर लेते हैं, हेड दे देता हूं और हेड देने के बाद मैं यहाँ पे देता हूं टाइटल। टाइटल दे दिया और टाइटल में हम लोग क्या लिख देते हैं यहाँ पे, रिमूव इमेज, क्योंकि हमें इमेज को क्या करना है, रिमूव करना है। जैसे माउस क्लिक हो वैसे इमेज क्या हो जानी चाहिए, हट जानी चाहिए। फिर मैंने यहाँ पे टाइटल को क्लोज कर दिया और टाइटल को क्लोज करने के बाद मैं यहाँ पे कर देता हूँ हेड को क्लोज। देखिए यहाँ पे हेड में मेरा क्लोज हो गया। अब हेड क्लोज करने के बाद मैं यहाँ पे दे देता हूँ बॉडी। तो देखिए ये हमारी बॉडी ओपन हो गई। अब बॉडी ओपन होने के बाद अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे एक इमेज लगाना है, जैसे कि प्रोग्राम में बता के रखा। तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, एक इमेज में लगाता हूँ। तो आई एम ए इमेज दे देता हूँ। तो इमेज के लिए हमें एक टैग लगाना पड़ता है IMGSRC। तो IMGSRC, देखिए IMGSRC लगा लिया और यहाँ पे एक इमेज में दे देता हूं। तो यहाँ पे एक 1.jpg के नाम से एक इमेज हमने बना लिया। और मैं क्या करता हूं कि इस इमेज को पहले मैं वेब पेज पे अपने देख लेता हूं कि यह हमें डिस्प्ले कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। तो इसके बाद मैं यहां से बॉडी क्लोज कर लेता हूं, बॉडी क्लोज कर दिया। और बॉडी क्लोज करने के बाद मैं यहाँ पे HTML को भी अपने क्लोज कर लेता हूं। तो HTML भी हमारा क्लोज हो गया। अब मैं इस फाइल को सेव कर देता हूं। तो मैं इस फाइल को सेव कर देता हूं और यहां से जब मैं इस फाइल को सेव करूंगा तो डेस्कटॉप पे एक फोल्डर हमारा बना हुआ है, उस फोल्डर के अंदर हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे फोल्डर कहाँ पे। देखिए यहाँ पे एक फोल्डर 2 के नाम से बना हुआ। तो मैं इस पे क्लिक कर देता हूं, इसको ओपन कराया और यहाँ पे देखिए एक कार नाम की इमेज है, मैं यहाँ पे कार भी लगा देता हूं। तो यहाँ पे दे दिया हमने रिमूव.html के नाम से सेव कर दिया, क्योंकि ऑलरेडी हमने पहले से इमेज एक बना के रखा था कार नाम की। अब मैं क्या करता हूं, इसका एक्सटेंशन नेम भी देखिए यहाँ पे JPG है। मैं इस फाइल को सेव कर देता हूं और यहाँ पे मैं लिख देता हूं कार दे दिया। मैं इस फाइल को सेव कर देता हूं Ctrl+S से और मैं इस फाइल को अपने मिनिमाइज कर लेता हूं Ctrl+D से, पूरा का पूरा मिनिमाइज। एंड इस पर जाता हूं और ये वेब पेज मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूं। देखिए रिमूव पे जाता हूं तो एक इमेज यहाँ पे डिस्प्ले होनी चाहिए, बट यहाँ पे इमेज डिस्प्ले नहीं हो रही है क्योंकि यहाँ पे कुछ फॉल्ट हो गया। देखिए यहाँ पे दिख रहा भी रहा है हमें कि क्या गलती हुई है। तो मैं अपना जो है खोल लेता हूं और यहाँ पे टाइटल, स्पेलिंग गलती। अब मैं इसको सेव कर लेता हूं Ctrl+S से सेव और अपना वेब पेज जो है मैं ओपन कर लेता हूं। जैसे रिफ्रेश करता हूं तो देखिए ये इमेज काफी जूम आ रही है। मैं इमेज को छोटा करना है, तो इमेज को छोटा करने के लिए मैं इसी के अंदर हाइट और विड्थ दे देता हूं, विड्थ दे देता हूं और विड्थ मैं दे देता हूं 50% दे देता हूं। परसेंट में ही मैं इमेज को रख लेता हूं और इसकी हाइट भी दे देता हूं, हाइट भी दे दिया 50%। देखिए हाइट भी हमारी 50% यहाँ पे हो गई। अब मैं इसका आउटपुट भी दिखा देता हूँ, Ctrl+S से सेव कर देता हूँ और अपने वेब पेज पे जाता हूँ। वेब पेज आने के बाद रिफ्रेश कर लेता हूँ तो देखिए इमेज हमारी छोटी हो गई। तो जो हमने कार ली थी वो कार यहाँ पे डिस्प्ले होने लगी। अब मैं चाहता हूं कि मैं जो देखिए इस पर मैं क्लिक कर रहा हूं, बाहर में इस पर क्लिक करूं तो ये इमेज अपने आप रिमूव हो जानी चाहिए, दिखनी नहीं चाहिए, हट जानी चाहिए। अब उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तब उसके लिए हमें जावास्क्रिप्ट की कोडिंग करनी पड़ेगी। तो जावास्क्रिप्ट की कोडिंग करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसी में एक आपको आईडी बनाना पड़ेगा और आईडी में बना लेता हूं यहाँ पे इमेज नाम से हमने एक आईडी बना लिया। और आईडी बनाने के बाद जो है अब मैं क्या करना है, क्लिक करने पे रिमूव होनी चाहिए। तो यहाँ पे ऑन क्लिक लिख देता हूं और ऑन क्लिक में एक फंक्शन बना लेता हूं क्या, रिमूव इमेज।
रिमूव इमेज कर लिया, ब्रैकेट ओपन कर लिया, ब्रैकेट क्लोज कर दिया, क्योंकि इसी के नाम से फंक्शन हमें क्रिएट करना है। अब मैं क्या करता हूं, इसको यहां से आने के बाद अब मुझे क्या करना है, एक स्क्रिप्ट टैग ओपन करना है, क्योंकि जावास्क्रिप्ट का प्रोग्राम है। तो मैं यहां पे क्या करता हूं, स्क्रिप्ट दे देता हूं, और स्क्रिप्ट देने के बाद अब हमारा जो है मेन प्रोग्राम का फंडा स्टार्ट हुआ, जहां पे हम लोग फंक्शन देंगे। तो यहां पे हमने बनाया फंक्शन दे दिया। फंक्शन देने के बाद यहां पे फंक्शन कर दिया, और फंक्शन देने के बाद अब फंक्शन का नाम देना है। फंक्शन का नाम देखिए यहां पे रिमूव इमेज के नाम से बनाया, तो मैं इसी चीज को यहां पे टाइप करूंगा, रिमूव इमेज दे दिया, ब्रैकेट में ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अब करने के बाद क्या करना है, कर्ली ब्रैकेट ओपन कर देना, क्योंकि एक मेरा फंक्शन यहां पे बन चुका है। अब मुझे क्या करना है, यहां पे एक वेरिएबल बनाना होगा, वेर टाइप का। वेरिएबल में दे दिया इमेज, वेरिएबल में क्या दे दिया हमने, इमेज दे दिया। लेकिन देखिए यहां पे जो इमेज बनाया था उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल में था, तो इसका भी मुझे फर्स्ट लेटर कैपिटल में ही देना होगा। मैंने दे दिया। देने के बाद देखिए फंक्शन बनाया इमेज और इक्वल टू लगाया। अब यहां पे मैं फंक्शन लगाऊंगा क्या, डॉक टाइप, मतलब कि डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाई आईडी लगाऊंगा। डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय आईडी, जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि यहां पे जो एलिमेंट का ई कैपिटल में, बाई का बी कैपिटल में, और आई कैपिटल में रहेगा। ब्रैकेट ओपन कर लेता हूं। करने के बाद अब देखिए मुझे यहां पे क्या कॉल करना है, तो इमेज कॉल करना है, मतलब कि जो हमने फंक्शन का नेम दिया था वही फंक्शन, ये जो हमने आईडी में जो नाम दिया था यहां पे इमेज, यही नाम हमें यहां पे कॉल करना। तो हमने दे दिया भाई इमेज के नाम से यहां पे दे दिया, और इसको मैं यहां पे टैग लगा लेता हूं, इंटर कर लेता हूं। अब करने के बाद हमें क्या करना होगा, इमेज देना होगा। इमेज इजकल टू इमेज डॉट PARENT और नोड NODE नोड, ये फंक्शन लगाना होगा। और फंक्शन के बाद यहां पे क्या देना होगा, डॉट, फिर रिमूव किसको कर रहा है, जो हमने यहां पे बना के रखा था इमेज, तो हमें रिमूव करूंगा। चाइल्ड CHILD चाइल्ड दे दिया, जिसमें रिमूव और चाइल्ड में C कैपिटल में रहेगा। ब्रैकेट ओपन कर लेता हूं। ब्रैकेट ओपन करने के बाद जो हमने ये वेरिएबल बनाया था इमेज नाम का, मैं इसको यहां पे कॉल कर लेता हूं। कॉल करने के बाद मैं क्या करता हूं, यहां पे भी सेमीकोलन लगा लिया, और उसके बाद सारा काम हमारा हो गया। और जो स्क्रिप्ट था, मैं स्क्रिप्ट को यहां पे भी क्लोज कर दे रहा हूं, SCRIPT स्क्रिप्ट। देखिए मैं स्क्रिप्ट को क्लोज कर दिया। क्लोज करने के बाद इस फाइल को मैं सेव कर लेता हूं, Ctrl+S से सेव कर दिया। सेव करने के बाद अपने वेब पेज पे जाता हूं और रिफ्रेश करता हूं। रिफ्रेश करने के बाद जैसे मैं इमेज पे क्लिक करता हूं, देखिए इमेज हमारी गायब हो गई। फिर से मैं अपने पेज को रिफ्रेश करूंगा, तो देखिए फिर से इमेज हमारी आ चुकी है। जैसे मैं इमेज पे इस पे क्लिक करूंगा, देखिए फिर से हमारी इमेज गायब हो गई। तो जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया था कि डिजाइन HTML पेज, तो हम लोगों ने HTML पेज बनाया और उस पर एक इमेज डिस्प्ले कर रही थी। बट बस इमेज क्या था कि इमेज शुड बी रिमूव्ड होगी, लेकिन फ्रॉम द स्क्रीन आफ्टर अ माउस क्लिक ऑन द पिक्चर। जैसे ही हम लोग यहाँ पे पिक्चर पे देखिए क्लिक करते हैं, इस इमेज पे जैसे क्लिक करता हूं, वैसे ही ये इमेज गायब हो जा रही। तो इस तरीके से जो है हमारे ए लेवल के वेब डिजाइनिंग में प्रैक्टिकल में क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। और इस बार तो जो ये क्वेश्चन है हमारा 40 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसको जावास्क्रिप्ट को बहुत अच्छे से इसको देख लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस पूछा जरूर जा सकता है, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चंस है। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।